हेलो दोस्तों, आप सबका न्यू गवर्नमेंट जॉब चैनल में स्वागत है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, आरआरबी ग्रुप डी के अभी बहुत से जो इसके आंसर की के बारे में वीडियो बन रहे हैं या कुछ। देखिए, इस वीडियो में हम जो देखने वाले हैं वो आरआरबी ग्रुप डी का ओरिजिनल कट ऑफ और 100% सही कट ऑफ देखने वाले। अगर आपको अभी मैं बताने वाला हूँ उतना कट ऑफ में से अगर आपको मार्क्स आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन पक्का है, कोई आपके सिलेक्शन को नहीं रोक सकता। अभी से आप फिजिकल के लिए लग जाए, क्योंकि देखिए ज़्यादा से ज़्यादा अभी मैं बताऊंगा उतना ही कट ऑफ जाएगा, उससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जा सकता, क्योंकि उनको भी बच्चे सेलेक्ट करने और जो फिजिकल की स्टेप है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे क्वालिफाई नहीं हो सकते, क्योंकि देखिए वो बहुत से हार्ड है। और यहाँ पे जिसका देखिए एज है ज़्यादा हो गया वो फिजिकल नहीं निकाल सकता। अगर निकाल भी लिया तो देखिए सिलेक्शन के लिए अभी जो कट ऑफ बताऊंगा उससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जा सकता। और ये जो कट ऑफ है ये मेरिट लिस्ट का कट ऑफ है और फाइनल कट ऑफ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, अगर आप जनरल कैटेगरी से और आपके अगर 70 से ऊपर के मार्क्स अगर आ रहे हैं आंसर की देखने के बाद तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। देखिए, अभी कुछ कैंडिडेट कहेंगे सर ये कट ऑफ ज़्यादा है, तो देखिए ज़्यादा नहीं है। 70 मतलब आपका नॉर्मलाइजेशन होने के बाद 70 बनेंगे। तो अभी जब नॉर्मलाइजेशन होगा अगर आपको 60 या 65 के आसपास है तो आपके 70 से ऊपर या 70 के आसपास चले जाएंगे मार्क्स। तो देखिए, अगर आप जनरल कैंडिडेट है और आपके 70 से ऊपर अगर मार्क्स आ रहे हैं, अराउंड पकड़ ले आप, अगर 70 भी आ गए तो आप सेफ स्कोर में और आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। आप अभी से फिजिकल की तैयारी के लिए लग जाए। अभी कुछ कैंडिडेट कहेंगे सर हमारे कम है, तो देखिए आप इसकी जो है ग्रुप डी की आपके पीछे के जो कट ऑफ है वो भी देख सकते हैं। वो भी बहुत सा थोड़ा सा कम नहीं और कुछ ज़्यादा भी नहीं, इसके आसपास ही था। तो ऐसा मत सोचिए कि कट ऑफ ज़्यादा है। देखिए, इस इतने अगर मार्क आपको आ रहे हैं तो आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर दे जनरल कैंडिडेट। और देखिए ओबीसी कैंडिडेट, अगर आपको 60 से लेकर 60-70 के बीच अगर मार्क्स आ रहे हैं तो आप अपनी फिजिकल की तैयारी शुरू कर दे, क्योंकि देखिए इससे ज़्यादा आपके जो मार्क्स है वो किसी कैंडिडेट के नहीं आ रहे। हो गया तो बस कुछ चुने हुए कैंडिडेट के मार्क्स इससे ज़्यादा जा रहे हैं, क्योंकि पेपर जो था इस बार हार्ड था और उसकी जो लेवल थी वो 10वीं की लेवल से थोड़ा ज़्यादा थी। तो इसके लिए देखिए, अगर आप ओबीसी कैंडिडेट है और आपके 60 मार्क्स नहीं बन रहे हैं, अगर मान के चले आपके 50 बन रहे हैं तो नॉर्मलाइजेशन होने के बाद आपके 60 के अराउंड मार्क्स चले जाएंगे। तो देखिए, अगर आपके मार्क्स नॉर्मलाइजेशन के बाद बढ़ गए हैं तो अगर वो आपको 60 से ऊपर अगर आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। देखिए, फिजिकल के लिए तैयारी शुरू कर दे, क्योंकि इससे ज़्यादा कट ऑफ इस बार नहीं जाने वाला है। ये मेरिट लिस्ट का कट ऑफ है, फाइनल कट ऑफ है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। देखिए, एससी कैटेगरी के अगर आप है और आपका अगर मार्क्स 55 से लेकर 60 के बीच आ रहा है, अभी इसमें मान के चलिए अगर आपका 50 से 60 के बीच अगर मार्क्स आ रहा है, वो कोई भी आरआरबी हो, तो देखिए एससी कैटेगरी का कट ऑफ जो है वो ज़्यादा नहीं जाता। अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं तो आप सेफ स्कोर में हैं और फिजिकल की जो तैयारी है वो शुरू कर दे। अभी कुछ कैंडिडेट कहेंगे सर हमारे 50 नहीं बन रहे, तो देखिए नॉर्मलाइजेशन के बाद बनेंगे। और अभी से आप अपनी जो फिजिकल की तैयारी है वो शुरू करें, क्योंकि जो ग्रुप डी का फिजिकल है उसकी जो लेवल है वो थोड़ा सा हार्ड है। तो इसीलिए अभी से आप शुरू कर दे, क्योंकि 35 केजी लेकर आपको भागना है। तो जो ये कट ऑफ है वो देखने के बाद आपके सभी डाउट क्लियर हो गए होंगे। और देखिए एसटी कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो आप मान के चले 45 से 55 के बीच कट ऑफ इसका जा सकता है, क्योंकि देखिए एसटी कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो एससी कैटेगरी से थोड़ा सा कम ही रहता है। अगर मान के चलिए आपको 45 से बीच अगर अभी बन रहे हैं या किसी कैंडिडेट को 50 है, मतलब अभी तो उसकी भी बढ़ने वाले, और मान के चलिए आपको 45 है और आपके नॉर्मलाइजेशन से मार्क्स बढ़ जाते हैं तो आपके 50 या 55 के बीच मार्क्स हो जाएंगे। तो आप अभी से अपनी फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें। और देखिए, ये वीडियो में अभी कुछ कैंडिडेट को अच्छा नहीं लग रहा होगा,
तो डिसलाइक मार देंगे। मारिए, डिसलाइक मारने से कुछ नहीं होता। देखिए जो ये है कट ऑफ, ये कट ऑफ तो जाने वाला ही है, इसको आप नहीं बदल सकते। डिसलाइक मारने से ये वीडियो नहीं बदलने वाला है। देखिए वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। देखिए अगर आपको इतने मार्क्स अगर आ रहे हैं तो आप अपनी फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें और किसी आलतू फालतू कट ऑफ में ना पड़े, क्योंकि देखिए अभी बहुत से वीडियो बन रहे हैं कि इतना कट ऑफ जाएगा या इतना। देखिए कोई भी एग्ज़ाम हो, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा कट ऑफ जो रहता है वो ज़्यादा हाई नहीं रहता। और ये तो ग्रुप डी का है, ये तो 10वीं लेवल का है और पेपर जो था वो थोड़ा सा हार्ड था, आप भी जानते हैं। तो इसमें जो कट ऑफ है वो ज़्यादा नहीं जाने वाला। और देखिए अभी कुछ कैंडिडेट के मन में सवाल चल रहा होगा कि सर हमें 45 है या 30 है, तो उनके लिए एक वीडियो बनाया हुआ है, वो देख ले कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं। और नॉर्मलाइजेशन के बाद भी आपके कितने मार्क्स बढ़ने वाले वो भी आपको समझ आएगा। क्योंकि देखिए अगर 30 मार्क्स वाले कैंडिडेट के मार्क्स बढ़ेंगे तो 45 मार्क्स जिस कैंडिडेट को है उसके भी मार्क्स बढ़ेंगे। तो सीधा सा फंडा है, दोनों के मार्क्स बढ़ेंगे और कंपटीशन तो वही रहने वाला है। देखिए अगर आपको इतने मार्क्स आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन पक्का है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। और देखिए ये जो कट ऑफ है ये मेरिट लिस्ट का कट ऑफ है और फाइनल कट ऑफ है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।